हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं धर्म। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज मैं बात करने जा रहा हूं एक ऐसी हवेली के बारे में जिसमें रात होते ही चुड़ैलों की चिल्लाने की आवाज़ आती है। ये हवेली हाथरस में। दिन में सब कुछ समान सा रहता है, लेकिन दिन ढलते ही जैसे जैसे गांव अंधेरे में डूबता है तो लोग कांप उठते हैं। बच्चे घरों में कैद हो जाते हैं। तो वहीं गांव के लोग उस रास्ते पर नहीं जाते हैं जिस रास्ते पर 200 वर्ष पुरानी हवेली है। इस हवेली से भूत चिल्लाते हैं। यह हवेली है हाथरस के कस्बा सादाबाद से 20 किलोमीटर दूरी पर स्थित गांव चंदवारा में है। 200 वर्ष पुरानी एक हवेली है। ये हवेली यहाँ के जमींदार कुंवर महताब सिंह की है, जिनका परिवार आज इस गांव को छोड़कर बाहर रह रहा है। इस हवेली में करीब 100 कमरे हैं जो बंद पड़े हुए हैं। इसकी देख रेख करने वाले भी हवेली के बाहरी हिस्से में ही रहते हैं। यहाँ के रहने वालों की माने तो रात के समय इस हवेली में से भयानक आवाज़ें आती हैं, जिसके कारण यहाँ के लोग अपने बच्चों को रात में हवेली के आसपास नहीं जाने देते हैं। यहाँ के पूर्व माध्यमिक विद्यालय में पढ़ने वाले छात्र कुलदीप ने बताया कि रात के समय इस हवेली के पास से गुजरने में डर लगता है, इसलिए यहाँ रात में कोई नहीं आता है। यहाँ से भूतों की आवाज़ सुनाई देती है। तो कैसी लगी आज की मेरी स्टोरी? अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।